चीज कर दिया शाम में 5 चीज कर दिया यहाँ नाली में। अरे व्याख्या बंद कर दे रहे, थोड़ी ज्यादा मत करो। शाम ने भीड़ कोची, अरे शाम ने खांची भीड़ कौन ध्यान का तो ने, ये तो सब ज्यादा समझदार सब। शाम ने कोची भीड़, शाम ने थे ना कोई भीड़ कोची शाम ने, बिल्कुल ही तो पागल थी। शाम से खाली पब्लिक डोल रही थी ना, जाई भीड़ थी। हाँ घाट पे कोई स्नान कम था। तो आज का दिन और भी ज्यादा भीड़ है। हाँ यहाँ रोड मार के लाइक पत्री ना ऊंची अरे शाम को छीड़ को जी, पापा कह रहे सो जाओ यहाँ, छीड़ी जी वहाँ। शाम ने बिल्कुल छीड़ जी। शाम को तो साहब छीड़ छी वहाँ सीख को रहे हो। पतरी बड़ी सही आप ही आई जगह हैं। हाँ मंदिर पे छोड़ा गया, वो घाट पे को छोड़ा पाओ, मंदिर पे, मंदिर वाला घाट पे छोड़ा वो। अरे यार मंदिर का दर्शन करा फिर छोड़ा वो, समझ गए। या थोड़ी तो यार काका। हाँ या घाट पे को तो वो पीछे रह वो। तो बाबा को पास ले जा रहे हो क्या? दर्शन करा आप ले जाओगे? हाँ काट ले बात नहीं, दर्शन कराओ तुम। हमने खींचना हम सुबह बोल रही थी, मैं बताया था भाई आधा घंटे और रुकबा को भी थे। या कौन या डोगरी तो पागल होगी या कौन। ये घाट पे हो सके जब आया हूँ हैं, ये पे भी को आया फिर आप।
फिर भाग या बस यहाँ ही छोड़े को मंदिर में तो काही दर्शन होतं तिघा